दशरथ अजर बिहारी। सुनि रघुवर वाणी विविध, देखि भरत पर हेतु। लगे सराहन सहस मुख, प्रभु को कृपा न केतु। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीताराम। करो कल्याण सीताराम। जो न होत जग जन्म भरत को, सकल धर्म धुरधर निधरत को। कवि कुल अगम भरत गुण गाथा, को जाने तुम बिन रघुनाथा। लक्ष्मण राम सिय सुनि सुरवानी, अति सुख लहो न जाए बखानी। यहाँ भरत सब सहित सुहाए, मंदाकिनी पुनीत नहाए। सरित समीप राखी सब लोगा, मांगी मातु गुरु सचिव नियोगा। चले भरत जह सिय रघुराई, साथ निषाद नाथ लघु भाई। समझि मातु कर तब सकु चाही, करत कुतर्क कोटि मन माही। राम लछन सिय सुनि मम नाऊ, उठि जनि अनत जाई तज ठाऊ। मात मते मह जानि मोहे, जो कुछ करहि सो थोर। अध अवगुण तजिया तरहि, समझी आपनी ओर। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीताराम। करो कल्याण सीताराम। जो परिहरि मलिन मन जानी, जो सन्मानहि सेवक मानी। मोरे शरण राम की पनहि, राम सुआमि दोष सब जनहि। जग यश भाजन चातक मीना, नेम प्रेम निज निपुण नवीना। असमन गुणित चले मग याता, सकुचि स्नेह शिथल सब गाता। फेरत मन हुमात कृत घोरी, चलत भक्ति बल धीरज धोरी। जब समुझहि रघुनाथ स्वभाव, तब पथ पर तुताइल पाऊ। भरत दशा तेहि अवसर कैसी, जल प्रवाह विच अलिगन जैसी। देखि भरत कर शील सनेहु, भानिषाद तेहि समय विदेहु। लगे होन मंगल शकुन, सुनि गुनि कहत निषाद। मिटहि जोश होए हर्ष, पुनि परिणाम विषाद। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीताराम। करो कल्याण सीताराम। सेवक बचन सत्य सब जाने, आश्रम निकट जाए नियराने। भरत देख बन शैल समाजो, मुदित शुधित जनु पाए सुनाजो। इति भीति जनु प्रजा दुखारी, त्रिवत ताप पीड़त ग्रह भारी। पाई सुराज सुदेश सुखारी, होहि भरत गति तेहि अनुहारी। राम वास बन संपत्ति भराजा, सुखी प्रजा जनु पाए सुराजा।
सचिव विराग विवेक नरेशु, विपिन सुहावन पावन देशु। भट यम नियम शैल रजधानी, शांति सुमति शुचि सुंदर रानी। सकल अंग संपन्न सुराऊ, रामचरण आश्रित चित जाऊ। जीति मोह मह पाल दल, सहत विवेक भुआल। करत अकंटक राजपुर, सुख संपदा सुकाल। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीता राम। करो कल्याण सीता राम। वन प्रदेश मुनिवास घनेरे, जनपुर नगर गाँव गण घेरे। विपुल वचेत्र विहंग मृग नाना, प्रजा समाज न जाए बखाना। ठहरा करि हरि बाग वराहा, देख महर्ष वृष साज सराहा। धैर्य विहाय चरहि एक संगा, जह तह मन हुसैन चतुरंगा। झरना झरहि मत गज गाजहि, मनहु निशान विवद विधि वाजहि। चक चकोर चातक शुक पिक गन, पूजत मंजु मराल मुदित मन। अलिगन गावत नाचत मोरा, जन सुराज मंगल चहु मोरा। भेल विटप तन सफल सफूला, सब समाज मृद मंगल मूला। राम शैल शोभा निरख, भरत हृदय अति प्रेम। तापस तप फल पाए जिमि, सुखी सिरान नेम। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीता राम। करो कल्याण सीता राम। तब केवट ऊंचे चढ़ छाई, कहाँ भरत सन भुजा उठाई। नाथ देखो ये विटप विशाला, पाकर जम्बुर साल तमाला। तिन तरुवर मध्य बट सोहा, मंजु विशाल देखी मन मोहा। नील सधन पल्लव फल लाला, अविचल शाह सुखद सब काला। मानहु तिमर अरुण में राशि, विरचि विधि सकले सुषमासी। तेहि तरु सरित समीप गोसाई, रघुवर पर्ण कुटी जह छाई। तुलसी तरुवर विवध सुहाए, कहु सिय पिय कहु लछन लगाए। वट छाया वेद का वनाई, सिय निज पानी सरोज सुहाई। जह बैठे ही मुनिगण सहित, नित सिय राम सुजान। सुनहि कथा इतिहास सब, आगम निगम पुराण। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीता राम। करो कल्याण सीता राम। सखा वचन सुनि विटप निहारी, उमंगयो भरत विलोचन बारी। करत प्रणाम चले दो भाई, कहत प्रीति शारद सकुचाई। हर्षहि निरख राम पद अंका, मानहु पारस पायो रंका। रज शिर धरिहि नैन लगावही, रघुबर मिलन सरस सुख पावही। देखी भरत गति
साधक अनुरागे, सहज स्नेह सराहन लागे। होत न भूतल भाव भरत को, अचर सचर चर अचर करत को। प्रेम अमय मंदर विरहे, भरत पयोध गंभीर। मथि प्रगटे सुर साधु हित, कृपा सिंधु रघुवीर। सियावर राम जय जय राम, फिरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम। सखा समेत मनोहर जोता, लखियो न लछन सगन बन ओटा। भरत देख प्रभु आश्रम पावन, सकल सुमंगल सदन सुहावन। करत प्रवेश मिटा दुख दावा, जन योगी परमारथ पावा। देखे भरत लछन प्रभु आगे, पूछत वचन कहते अनुरागे। शीश जटा कटि मुनि पट बांधे, तुम कसे कर शर धनु कांधे। वेदी पर मुनि साध समाजु, सिय सहित राजत रघुराजु। भल कल वसन जटिल तनु श्यामा, जन मुनि वेश कीन रति कामा। कर कमलन धनु सायक फेरत, जिय की जर निहरत हसी तेरत। लसत मंजू मुनि मंडली, मध्य सिए रघुचंद। ज्ञान सभा जनु तनु धरे, भक्ति सच्चिदानंद। सियावर राम जय जय राम, फिरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम। सानज सखा समेत मगन मन, विसरे हर्षि शोक सुख दुख गन। पाहि नाथ कहि पाहि गोसाई, भूतल परे लकुट की नाई। वचन सप्रेम लछन पहचाने, करत प्रणाम भरत जिय जाने। बंधु स्नेह सरस यही ओरा, पुत साहिब सेवा बस जोरा। मिल न जाई नहीं गुदरत बनई, सुख लक्षण मन की गति बनई। रह राखी सेवा पर भारू, चढ़त चंग चिमि खेच खेलारू। कहत सप्रेम नाय महिमा था, भरत प्रणाम करन रघुनाथा। उठे राम सुनि प्रेम अधीरा, कह पट कहो निशंग तनु तीरा। बर बस लिए उठाए उर, लाए कृपा निधान। भरत राम की मिलन लखी, विसरे सब ही अपान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम। मिलनी प्रीति की मिचाए बखानी, कवि कुल अगम करम मनवानी। परम प्रेम पूरन दो भाई, मन बुद्धि चित अहमति विसराई। कहो सो प्रेम प्रकट को खरी, कही छाया कभी मति अनुसरी। कभी अर्थ आखर बल साचा, अनुहर ताल गदही नट नाचा। अगम स्नेह भरत रघुवर को, जह न जाई मति विधि हरि हरि को। सौम्य कुमति कहूँ कै भा
देखत हरित रघुवीर की, सुरगन सागरोदक धरि धरि की, समझाए सुर गुर जर जागे, वर्षि प्रसून प्रशंसन लागे, मिली सप्रेम रिपुसूदन ही, केवट भेटे ओ राम, भूरि भाग्य भेटे भरत, लक्ष्मण करत प्रणाम, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम सीताराम, करो कल्याण सीताराम। देवता लोग श्री रामचंद्र जी की वाणी सुन भरत जी पर प्रेम देख हजारों प्रकार से प्रभु को सराहने लगे कि प्रभु के जैसा दूसरा कृपा निधि कौन है। यदि जगत में भरत का जन्म ना होता तो सब धर्मों की धुरी को कौन धारण करता। भरत के गुणों की कथा कवि कुल के अगोचर है, बिना राम जी के दूसरा कौन जाने। देवताओं की ऐसी वाणी सुनकर श्री राम, लक्ष्मण जी और सीता जी ऐसा सुख पाते थे कि कुछ कहा नहीं जाता। भरत जी सब लोगों के साथ मंदाकिनी नदी के पर्वत और निर्मल जल में स्नान किए। तब नदी के तट पर सब लोगों को रख माता, गुरु और मंत्रियों से आज्ञा मांगी। भरत जी भाई शत्रुघ्न और निषाद राज को साथ ले वहां चले कि जहां सीता और रामचंद्र जी विराजते थे। भरत जी माता का कर्तव्य समझ सुख जाते मन में करोड़ों प्रकार की कुतर्कना करते हुए जाते हैं। मेरा नाम सुनकर प्रभु अपने स्थान को छोड़कर कहीं दूसरी जगह ना चले जावें, परंतु मुझको माता की संपत्ति में जानकर प्रभु जी कुछ करेंगे सो थोड़ा ही है। मैं भरोसा रखता हूँ कि प्रभु मेरे अपराध और अवगुण को त्याग अपनी ओर निहार कर मेरा आदर ही करेंगे। यदि मुझे मलिन जानकर त्याग देंगे तो भी मुझे सब प्रकार से श्री राम की पनाह अर्थात जूतियों की ही शरण है, क्योंकि वही अच्छे स्वामी हैं। वे सब दोषों को जानते हैं। जैसे चातक और मीन प्रेम से जगत में जश के भागी हुए हैं, वैसे ही मन में विचार करते हुए भरत जी चले जाते हैं। संकोच और स्नेह के कारण उनके अंग शिथिल हो रहे थे, मानो माता की कन्या भरत को फेरती है, परंतु वह धीर पुरुषों में अग्रणी भक्ति के बल से आगे बढ़ते चले जाते हैं। वह प्रभु श्री रामचंद्र जी के स्वभाव को समझते हैं, तब उनके पांव मार्ग में जल्दी जल्दी पड़ते हैं। उस समय भरत की दशा पीछे हटने और आगे बढ़ने से कैसी हो गई थी कि जैसे जल में भ्रमरों की होती है। भरत जी की सोच और प्रेम देखकर निषाद अपने शरीर की सुधि भूल गया। ये मंगलकारी सब शुकन होने लगे। तब वह उन्हें सुन निषाद ने विचार किया कि हे भरत जी सुनो, आपका शोच मिट जाएगा, आनंद होगा, परंतु परिणाम में विषाद होगा। तब उन सेवकों के वचन सत्य जान बातें करते हुए भरत जी श्री रामचंद्र जी के आश्रम के निकट जा पहुंचे। तब उनको ऐसा आनंद हुआ कि मानो भूखे मनुष्य को अन्न मिल गया हो। इति भांति से भयभीत दुखी प्रजा को तीनों तापों तथा क्रूर ग्रहों से जैसे सुखी स्वराज्य मिल जाए, ऐसे ही भरत जी अत्यंत सुखी हो गए। श्री रामचंद्र जी के रहने से वन सुख संपत्ति से ऐसा शोभायमान हो रहा है जैसे मानो अच्छे राजा को पाकर प्रजा सुखी हुई है। वहाँ विवेक ही राजा है और वैराग्य ही मंत्री है। वहाँ संयम नियम रूप सुभट है, शांति सुमति पवित्रता सुंदर रानियां हैं। ऐसे वह राज्य सब भांति से संपन्न है। प्रभु के चरणों के आश्रित रहने से चित्त में सदा चाव लगा रहता है। विवेक रूपी राजा काम क्रोध आदि कटक सर मोह रूपी राजा को जीत कर नगर के भीतर निष्कंटक राज्य करता है, जैसे सर्वत्र संपदा छाई है। वन के प्रदेश में मुनियों का निवास मानो नाना प्रकार के नगर शहर गांव और खेड़े बसे हैं। बहुत से विचित्र पक्षी व अन्य पक्षियों को मानो प्रजा समूह को जिनका वर्णन नहीं हो सकता। वहाँ हाथी, खरहा, सिंह, बाघ, शुकर, हरिण, भैंसा और भेड़िए भी सराहना के योग्य दिख पड़ते हैं। सब बैर छोड़कर एक साथ विचरते हैं, मानो चतुरंगिनी सेना सजी हुई है। झरने झरते हैं और मस्त हाथी गरजते हैं। वही मानो नाना प्रकार के बाजे बज रहे हैं। चकवा, चकवी, पपीहा, राजहंस, शुक, कोकिलों के गण वन के भीतर प्रसन्न चित्त हो मधुर स्वर से गूंजते हैं। भौरे गूंजते हैं में और नृत्य करते हैं तो देखा नहीं पड़ता, मानो स्वराज्य के प्रभाव से चारों ओर मंगल छा रहा है। लताएं और वृक्ष फूले ऐसे सुहाते हैं मानो मंगल का मूल बन रहा है। श्री रामचंद्र जी के विराजने से पर्वत की शोभा को देखकर भरत जी के हृदय में ऐसी प्रीति बढ़ रही है मानो नियम समाप्त होने पर कोई तपस्वी तपस्या का फल पाकर सुखी हो गया हो। तब केवट ने ऊंचे चढ़कर भुजा उठाकर भरत जी से कहा कि हे नाथ देखिए, जो ये बड़े बड़े पाकर जामुन, आम और तामल के वृक्ष
नीचे देख पड़ते हैं, इसके बीच में जो एक बड़ा भारी बट का वृक्ष है, जिसके देखकर मन मोहित हो जाता है, जिसके शयन श्याम पत्ते हैं, लाल फल हैं, सब काल में सुख देने वाली अखंड छाया है। ये वृक्ष क्या मानो विधाता ने अंधकार और लालों की शोभाओं को इकट्ठा करके एक में लगा दिया है। यहाँ उस वृक्ष के समीप एक सुंदर नदी बहती है, जिसके तट पर श्री रामचंद्र जी की पर्णकुटी छाई हुई है। तुलसी के वृक्ष तथा कोई भी प्रकार के वृक्ष जिन्हें कहीं तो प्रभु ने लगाए हैं, कहीं लक्ष्मण जी ने। वट के वृक्ष की छाया में सुंदर वेदी सीता जी ने अपने कर कमलों से बनाई है, जिस पर बैठकर सुजान श्री रामचंद्र जी और सीता जी मुनीश्वरों के साथ नाना प्रकार के इतिहास, वेद शास्त्र और पुराणों की कथा सुनते हैं और धर्म की चर्चा करते हैं। सखा के वचन सुन वट का वृक्ष देख भरत जी के नेत्रों में जल भर आया। उस काल भरत जी और शत्रुघ्न दोनों भाई प्रणाम करते हुए चले। उनकी प्रीति रीति को कहते हुए सरस्वती जी भी सुख जाती हैं। प्रभु के पद चिन्ह को देखकर वे ऐसे प्रसन्न होते हैं जैसे मानो दरिद्र मनुष्य को पारस मिल गया हो। प्रभु के रज चरण को सिर पर चढ़ाकर मानो श्री रामचंद्र जी से मिलने के समान सुख पाते हैं। भरत जी की अलौकिक दशा देखकर मनुष्य तो क्या, पशु पक्षी जड़ भी प्रेम मगन हो गए। सखा ग्रह भी स्नेह के वश मार्ग भूल गया। तब देवता मार्ग दिखलाकर फूल बरसाने लगे। भरत जी इस दशा को देख सिद्ध और साधक उनके स्नेह की प्रशंसा करने लगे।